Bismillahir Rahmanir Rahim. In today's lecture, we will discuss how to take a note. Either we want to listen any lecture or either we want to read any lectures. But the process and the topic that we are going to discuss is about the taking a notes. What are the general tips while studying or listening the lectures? What are your clear purpose? It is necessary for you to be specify about your purpose, recognize the main idea, select what is relevant or what do you want to need and what do you not want to need. Write down everything that is said. Have a system for recording information that works for you, or do you have any system that you want to record? If no, try to write down each and every word that is spoken by your lecturer. Let's move. What is a note taking? The practice of writing down or otherwise reading the key point of information. What is the process and what is the practice of the things that you want to make a note? Note takings involves active listening as well as connecting and relating information to ideas you already know. It involves seeking answer to the question that arises from the material. Sometimes we are listening the lecture and we want to make some note, the note that we are listening, and we try our best to get the basic gist of that listening, and we try our best to get the basic concept from that listening and make the note, make the appropriate note for that. If you make a note, if you want to make a note, the first thing for you that it is necessary for you to be an active person. An active person, active in a sense that you are listening the lecture or that you are reading the material very attentively. If you are not an active person, you can never ever make the true and the exact note that may help you while your exam. Taking notes doesn't simply mean to getting and marking up the things and putting the ideas that you imagine. It means using a proven system and then effectively recording information before trying everything together. Note taking का बिल्कुल भी ऐसा मतलब नहीं है कि आपने उन informations को उठाना है जो आपको लगता है कि ये helpful है. नहीं, ऐसा नहीं है. Note taking का मतलब ये है कि आपने एक systematic, effective procedure को उठाना है. जो information आपको require है, आप सिर्फ उसी information को वहाँ से collect करेंगे. ऐसा नहीं है कि जो आपको लगता है कि ये भी ठीक होगी, ये भी ठीक होगी, ये भी ठीक होगी, ये भी ठीक होगी, वो जो आपकी इमेजिनेशंस कहती हैं, जो आपकी जो पर्सनल अजम्पशंस कहती हैं, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन नहीं उठानी. आपने जस्ट वही इंफॉर्मेशन उठानी है जो बिल्कुल एक्यूरेट लगती है उस टॉपिक से, उस क्वेश्चन से, जिस क्वेश्चन से रिलेटेड या जिस क्वेश्चन के रिलेटेड आप चीजों को उठाने जा रहे हैं, जिस क्वेश्चन से आप चीजों को निकालने जा रहे हैं. अगर आप ऐसा नहीं करते, इट्स मीन फिर आप अटेंटिव नहीं है लेक्चर्स में और लिसनिंग में. Taking notes can help you to improve your understanding by making you convert difficult ideas into your own words. हमेशा जो note taking होती है, सबसे बड़ी बात है, आपको ये मदद करेगी आपके अपने ही ideas को. जब आप किसी चीज़ को understand कर लेंगे, तो इसका मतलब है कि आपने वो चीज़ समझ ली है, आपको वो चीज़ clarify हो गई है, आपको वो चीज़ का idea हो गया है, और फिर आपने उस चीज़ की, उस concept को, उस wording को अपने अल्फाज में कन्वर्ट कर देना है. ये पहली शर्त है कि ये वाकई ही आपको इस लाइक बना देगी कि आप उस वर्ड्स को, उस वोकैब को, उस मैसेज को, उस कॉन्सेप्ट को जो प्रेजेंट किया गया है, आइदर इन द फॉर्म ऑफ लिसनिंग और इन द फॉर्म ऑफ रीडिंग, आपने उसे अडॉप्ट कर लिया है, आपने उसे अंडरस्टैंड कर लिया है.
फिर आपको तैयार कर देती है कि आप लिखने के लिए, फिर आपकी जो कनेक्शंस होती हैं आर्गुमेंटेशंस के साथ, आपका जो कनेक्ट करती है, आपको जो लिंक होता है किसी राइटिंग के साथ, उसे ये बेहतर बनाती है। ये जो नोट टेकिंग की जो जमरे में चीजें आती हैं, वो आपकी कनेक्टिविटी के जो स्किल्स हैं, जो आपस में एसोसिएशन के स्किल्स हैं, आपकी थॉट का और उस टॉपिक का, जिस टॉपिक की गिर्द आप लिखने जा रहे हो, तो वो आपको उस टॉपिक से रिलेट करने की भी ज्यादा सलाहियत आपके अंदर पैदा करेंगे। फिर इसी स्ट्रेटेजीज को ध्यान में रखते हुए कि यू विल बी एंड यू विल पुट मोर फोकस एंड टाइम एफिशिएंट इन योर राइटिंग और इन योर एग्जाम्स। अगर आप नोट टेकिंग स्ट्रेटेजीज को इम्प्लीमेंट करते हैं, तो ये डेफिनेटली आपकी लिए मददगार साबित होगी, कि ये आपके वक्त भी बचाएगी और आपको एग्जाम में भी आपके लिए हेल्प करेगी। और फिर इसी नोट टेकिंग के जरिए आप अपनी ज़ाती प्रोग्रेस को भी असेस कर सकते हो कि आप जो पढ़ रहे हो, आपको उसके ऊपर कितनी इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हो। फिर इफेक्टिव नोट टेकिंग जो होती है, वो उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। उसकी पहली रिक्वायरमेंट है कि आपका उस मेन कॉन्सेप्ट को, मेन आइडिया का पहचानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उसके मेन आइडिया को पहचान नहीं पाते, तो इसका मतलब है कि फिर आप उस नोट टेकिंग के अंदर आपके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं कर रही। फिर आपको इंफॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करना होता है, उस इंफॉर्मेशन को, जो इंफॉर्मेशन आपके उस क्वेश्चन से रिलेटेड होती है, उस टॉपिक से रिलेटेड होती है, जो टॉपिक आपसे कहा गया होता है कि आपने ये फाइंड आउट करना होता है। फिर इसमें हैविंग अ सिस्टम ऑफ नोट टेकिंग टेकिंग दैट वर्क्स फॉर यू, और ये जो आप कह लेंगे नोट टेकिंग जो होती है, ये आपसे कुछ रिक्वायर करती है कि आप एक सिस्टमेटिक स्टेप्स के साथ आगे बढ़ें। फिर रिड्यूसिंग द इंफॉर्मेशन टू नोट एंड डायग्राम फॉर्मेट, और फिर आपको ये इस लायक भी बना देती है, और इसका इफेक्ट ये भी होता है कि आप फजूल सी चीज़ों को आप इग्नोर करना शुरू कर देते हो, वो इंफॉर्मेशन, वो इररेलीवेंसी जो आपके टॉपिक से रिलेट नहीं करती, आप उसे भी स्टॉप करना शुरू कर देते हो, उसे इग्नोर करना शुरू कर देते हो। फिर जहाँ पर मुमकिन होता है, अपने पर्सनल व्यूज को ऐड करते हो, अपनी पर्सनल राय को, अपने पर्सनल ओपिनियन को ऐड करते हो जहाँ पे नेसेसरी होता है। फिर रिकॉर्डिंग द सोर्स ऑफ द इंफॉर्मेशन, फिर आपको एक आदत बना देती है आपकी, आपके अंदर एक हैबिट डेवलप कर देती है ये स्ट्रेटजीज, कि आप कह लें कि आपके अंदर ये चीज़ों की इन्फॉर्म करने की आदत डेवलप करने के लिए ये भी जरूरी हो जाता है। इसमें इनकी आपको इसलाइक कर देती है कि अगर आपने नोट टेकिंग स्ट्रेटजीज इंप्लीमेंट की हैं, तो आप किसी भी स्टडी के लिए आप इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना शुरू कर देंगे। और अगर ये आदत भी आपके अंदर नहीं पाई जाती, तो फिर ये समझ लें कि आपके अंदर नोट टेकिंग की सलाहियत मौजूद नहीं है। फिर रीडिंग एंड नोट टेकिंग स्ट्रेटजीज कौन सी हैं? पहली स्ट्रेटजीज जो हमारे पास आती है, वो है कि बी सिलेक्टिव एंड बी सिस्टमैटिक। बी सिलेक्टिव, स्किम ऑल द इंफॉर्मेशन दैट आर नॉट रेलिवेंट टू योर टॉपिक। थिंक अबाउट योर पर्पस फॉर रीडिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने टॉपिक के बारे में सोचें, आपका मकसद क्या है रीडिंग के, क्या आप किसी एक क्वेश्चन का आंसर ढूंढ रहे हैं, क्या आप कोई स्पेसिफिक कोई डेट या कोई फिगर आउट कर रहे हैं, या कोई आपको इंफॉर्मेशन किस चीज से रिलेटेड चाहिए। अगर आपको ये आइडिया ही नहीं है कि आपको इन्फॉर्मेशन किस चीज़ से रिलेटेड चाहिए, तो फिर आपको पता क्या है कि आप क्या ढूंढ रहे हैं। इट्स मीन ज़रूरी है कि जब हम चाह रहे हैं कि हमें इन्फॉर्मेशन मिल जाए, तो इन्फॉर्मेशन ढूंढने के लिए हमारे पास कोई पर्पस भी तो होना चाहिए कि हमने इन्फॉर्मेशन कौन सी ढूंढनी है। अगर हमें पता ही नहीं है कि हमने इन्फॉर्मेशन कौन सी ढूंढनी है, तो फिर हम इन्फॉर्मेशन वहाँ से ढूंढ नहीं सकते। तो लिहाजा आपको सबसे पहले अपना पर्पस पता होना चाहिए। फिर जब आपको पर्पस पता चल जाएगा, तो उस पर्पस के अलावा जितनी इन्फॉर्मेशन है उसे स्किप कर दें। बस उसी इन्फॉर्मेशन को अपने पास रखें जो आपके उस पर्पस को, आपके टारगेट को हिट करती है, उस टेक्स्ट को अपने पास रखें, बकिया को सबको स्किप कर दें। हाईलाइट एंड मार्क द मेन पॉइंट्स एंड रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन यू मे नीड टू टेक नोट्स फ्रॉम। आप सिर्फ उन्हीं इन्फॉर्मेशन को, उन्हीं बातों को हाईलाइट करें जो आपके मकसद से, आपके क्वेश्चन से रिलेटेड है, या जो वो इन्फॉर्मेशन आपकी बात से रिलेट करती है जिसके बारे में आप इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाह रहे हैं। डेफिनेटली ये पैराग्राफ राइटिंग, आप कह लें कि ये हम अमूमन कम्प्रीहेंशन पैसेज के अंदर ये टेक्निक से इस्तेमाल करते हैं, या हमें कोई प्रोजेक्ट मिल जाता है, कहा जाता है कि इसमें से इसकी की पॉइंट्स निकाल दो या इसकी समरी निकाल दो, तो डेफिनेटली वो किसी टॉपिक के ऊपर होगी समरी। वो किसी की पॉइंट की जब बात की जाती है, तो वहाँ पर कोई ना कोई कंसर्न्स होगा जिसे हमें ढूंढना है, तो हमें उस चीज से रिलेटेड ही रहना है जो हमें ढूंढने की जरूरत है। हमें बकिया इन्फॉर्मेशन को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है।
सेट आउट योर नोटबुक, आप अपनी नोटबुक का एक हिस्सा स्पेसिफाई कर दें ताकि आप आपने एक घंटे के लिए स्टडी की है तो दोबारा अगर अपनी स्टडी को जारी करना चाहें तो आप उसी पॉइंट से कर लें, या आपको एक दिन में दो तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं तो आपने 30 मिनट्स पर सब्जेक्ट्स पे लगा दिए हैं तो आप नेक्स्ट डे बकिया काम करना चाहते हैं, तो अगर आपने एक स्पेसिफाइड नोटबुक बनाई होगी तो आप अपना बकिया काम उसी जगह शुरू कर लेंगे, अदरवाइज आपने एक ही एक पेज के ऊपर आपने फिजिक्स का काम कर दिया, एक के ऊपर आपने मैथ का काम कर दिया, तो इट्स मीन जो नोट डाउन आपने डिफरेंट सब्जेक्ट्स को किया है, नेक्स्ट डे आपको जब सेम सब्जेक्ट्स लेना पड़ेगा तो इट्स मीन आपके पास वहाँ पे पेज अवेलेबल नहीं होंगे, तो वो इन्फॉर्मेशन शैटर्ड हो जाएगी जो आपको एक कम्प्रीहेंसिव नोट बनाने में दिक्कत देगी। फिर कॉलम एंड डिस्टिंग्विश द सोर्स इन्फॉर्मेशन एंड योर थॉट्स कैन बी हेल्पफुल, आपके पास जो आपकी ज्यादा इन्फॉर्मेशन है, आपको वहां से जो पर्सनल आपकी डेवलपमेंट अंडरस्टैंडिंग हुई है कि ये इन्फॉर्मेशन इस तरह से भी बन सकती है या ये बात ये भी है, तो आप उस इन्फॉर्मेशन को अपनी जो आपके जाती राय है उस अपनी जाती पर्सनल इन्फॉर्मेशन को पर्सनल व्यूज को आप कभी भी उस इन्फॉर्मेशन से अटैच ना करें या मिक्स ना करें जो इन्फॉर्मेशन किसी पैसेज की है, तो जरूरी है कि आप उसे डिफरेंट कर सकते हैं, किसी कलर्स के साथ हाईलाइट कर सकते हैं, सेक्शंस बना सकते हैं, मेजर पॉइंट्स बना सकते हैं, ठीक है। फिर आप हेडिंग दैट इंक्लूड बायोग्राफिक रेफरेंसेस डिटेल्स ऑफ द सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन आर आल्सो इम्पोर्टेंट, आप जब कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो वहां पर अगर बायोग्राफिकल कोई लिंक दे दिया गया है तो इसमें वो भी वहां पर कोई जरूरी आंसर जाहिर कर रहा होगा, तो हम जब इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं तो हमें वो सारे स्मॉल पॉइंट्स जो हैं वो हमारे लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं जब हम वहां पर कोई की पॉइंट ढूंढना चाह रहे हैं या कोई बात करना चाह रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास है सेकंड है आइडेंटिफाई द पर्पस एंड फंक्शन ऑफ अ टेक्स्ट, पहले आपने पर्पस को हाईलाइट कर लिया है, अब उस हाईलाइटेड फंक्शन को देखें कि सारे वो पर्पस सारी वो इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए थी आपके पास जो क्वेश्चन है क्या वो उससे रिलेटेड है। रीड द टाइटल एंड द एब्स्ट्रैक्ट ऑफ और पैराफ्रेज, रीड द इंट्रोडक्शन ऑफ द फर्स्ट और फर्स्ट पैसेज, स्किम द टेक्स्ट टू रीड टॉपिक हेडिंग्स एंड नोटिस हाउ द टेक्स्ट इज ऑर्गेनाइज्ड, रीड ग्राफिक मटीरियल एंड प्रिडिक्ट इट्स पर्पस इन द टेक्स्ट, आपका जो मकसद है आप इंट्रोडक्शन के टॉपिक्स को पढ़ें या फर्स्ट पैसेज को पढ़ें, जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है उसे स्किम करते जाएं, जैसे अपनी इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए उस इन्फॉर्मेशन के ऊपर फोकस रखें ताकि आप अपने आइडिया को अपनी इन्फॉर्मेशन को वहां से हासिल कर सकें। फिर नंबर तीन है आइडेंटिफाई हाउ इन्फॉर्मेशन इज ऑर्गेनाइज, ये देखें कि इन्फॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज कैसे करना है, या आपके पास इन्फॉर्मेशन है तो आपने उस इन्फॉर्मेशन को किस तरह आइडेंटिफाई करना है। अगर आपके पास इन्फॉर्मेशन है आपने उसे आइडेंटिफाई कर लिया है तो फिर उस इन्फॉर्मेशन को आपने ऑर्गेनाइज किस तरह से करना है। पहले पास्ट आइडियाज टू प्रेजेंट आइडिया, इट्स मीन जो पहले इन्फॉर्मेशन आपको मिली है उसे पहले लिखें और उसके बाद में अपनी मौजूदा इन्फॉर्मेशन लिखो जो आपने अब हासिल की है। फिर अपने स्टेजेस को स्टेप्स को ना भूलें, स्टेप बाय स्टेप और प्रोसेस बाय प्रोसेस अपनी इन्फॉर्मेशन को आगे इम्प्लीमेंट करें। अगर कोई सीक्वेंस वहाँ पर डेट का मिल रहा है, वहाँ पर कोई डेट वाइज सीक्वेंस प्रेजेंट किया जा रहा है तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप उस डेट को ही मेंशन करें। अगर 1970 लिखा है, 1968 भी लिखा है तो 1965 भी है, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप सबसे पहले 1965 को लिखें, या फिर पहले आप वो बात लिखें जो ज़्यादा मेजर इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट से लीस्ट इम्पोर्टेंट की तरफ बढ़ें, मेन आइडिया जो वेल नोन डेवलप आइडिया है उसे लेस आइडिया की तरफ लेके चलें, पहले मेजर आइडिया लिखें, मेजर आइडिया जिसे वो इजी टू अंडरस्टैंड हो, पहले सिंपल सिंपल वर्ड्स लिखें, सिंपलिसिटी से कम्प्लेक्स की तरफ बढ़ें, डायरेक्ट ऐसे वर्ड्स ना मेंशन कर दें, ऐसी कम्प्लेक्सिटी पैदा ना कर दें जो रीडर के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करें या रीडर को वो समझ ना आए। तो ज़रूरी है कि अगर आप जो भी करना चाहते हैं या जो भी पुट करना चाहते हैं या लिखना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप उन इन्फॉर्मेशन को हासिल करें जो आसानी से रीडर को भी और लिसनर को भी समझ आ जाए। अगर ऐसा नहीं होता तो इट्स मीन फिर हम वहाँ पर अपनी इन्फॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज नहीं कर रहे, लेकिन बट इट इज़ नेसेसरी फॉर अस टू ऑर्गेनाइज द इवेंट्स एंड द इन्फॉर्मेशन दैट वी वॉन्ट टू पुट, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इन्फॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज मेथड से ही प्रेजेंट करें ताकि वो आसानी से वहाँ पर प्रेजेंट की जा सके, और प्रेजेंट करने का पर्पस हमारा सिर्फ यही होता है कि हम इन्फॉर्मेशन को अंडरस्टैंड कर लें, और अगर हम इन्फॉर्मेशन हमारे लिए अंडरस्टैंडेबल है लेकिन बकिया पर्सन के लिए नहीं है तो फिर ये प्रॉब्लम वाली बात है।
फिर आइडेंटिफाई हाउ इंफॉर्मेशन इज ऑर्गेनाइज, यही टॉपिक आगे बढ़ रहे हैं. जनरल आइडिया टू स्पेसिफिक आइडिया, अभी मैंने बात की थी जनरल से आप स्पेसिफिक की तरफ बढ़ें. लार्जर पार्ट टू द स्मॉलेस्ट पार्ट, एक बड़े टॉपिक से स्मॉल टॉपिक की तरफ बढ़ें. फिर प्रॉब्लम पहले फाइंड आउट करें, फिर उसका सोल्यूशन बयान करें. पहले काजेज बताएं, फिर उसका रिजल्ट बताएं कि इस काजेज की वजह से रिजल्ट कहाँ पे इम्प्लीमेंट हुआ है. यहाँ पर वो एक पैसेज देता है, एक आप कह लें कि एक इन्फॉर्मेशन के तौर पर आपको हाईलाइट करता है कि अंडर वाटर कैमराज के ऊपर एक उसने पैसेज लिखा है. तो इस अंडर वाटर कैमराज के ऊपर जो पैसेज लिखा है, तो यहाँ पर कहना क्या चाहता है कि रेगुलर कैमराज ऑब्वियसली विल नॉट फंक्शन अंडर वाटर अनलेस स्पेशली स्पेशली प्रोटेक्टेड, दो हाउसिंग्स आर अवेलेबल फॉर वाटर प्रूफिंग 35mm एंड रोल फिल्म कैमराज. A few special models are amphibious. They can be used above or below the water. Most of these cameras are, आप क्या कहते हैं जी, snapshots model. But once Nikon is a 235mm system camera, through lenses and films must be changed on the surface. The camera will otherwise functions normally at depth down to 70mm or four lenses are available, two of these which have focal length of 90mm and 35mm will function in air and water. The other two of these which have focal length of 90mm and 35mm, it's mean jo air ke andar kaam karte hain to 4k4 jo cameras hain unki length hamare paas 90mm and 35mm hai, will function in the air and water. The other two the 28 and 15mm lenses work only underwater, aur bakiya jo do hain wo underwater ke kaam karenge to sirf 28 aur 15mm lenses istemal honge. To work only underwater, lenses are also available from others manufacturer areas if manufacturer users. To ye ek reading passage hai, to yahan par usne major information kya nikali hai, topic hamare paas underwater hai. Regular camera hote hain ji, special housing necessary hote hain. Phir kehta hai ji amphibious camera bhi hote hain, us snapshot ke liye model istemal karte hain. Ye snapshot models hote hain, lekin ek Nikonus naam ka ek model hota hai jiski 35mm ki रेंज होती है. लेंजेस कहता है पहला लेंस जो होता है एयर एंड वाटर 35mm टू 90mm तक ये कवर करते हैं, और दूसरा जो होता है ओनली अंडर वाटर होता है 28mm टू 15mm अदा करते हैं. इसमें इस पूरे पैसेज का उसने एक कम्प्रीहेंशन क्रक्स निकाल के दे दिया. इसमें जो उसने स्ट्रेटजीज बताई थी, जो मेजर टॉपिक है वो अंडर वाटर कैमराज है, इसके अंदर स्पेसिफिक टॉपिक है रेगुलर कैमरा है, रेगुलर कैमराज के अंदर वो हाउसिंग की बात करता है, फिर वो उन कैमरास की बात करता है जो पानी के ऊपर इंप्लीमेंट हो सकते हैं, वाटर के ऊपर इंप्लीमेंट हो सकते हैं. तो लिहाजा उसने पूरे पैसेज का क्रक्स निकाल के इन्हें चंद एक वर्ड्स में पुट कर दिया. तो ये उसने एक प्रैक्टिकल एग्जांपल भी आपको यहाँ पर पुट कर दिया. फिर इंक्लूड योर थॉट्स, अगर कभी आपको जरूरत पड़े तो आप अपनी वहां पर थॉट भी प्रेजेंट कर सकते हैं, उसे इंक्लूड कर सकते हैं, ताकि एक असाइनमेंट जो है, जो टॉपिक जो है, वो अच्छी तरह से प्रेजेंट किया जा सके. What ideas did you have about your assignment when you read that information? Un ideas ko zarur put kare. How do you think you could use this information in your assignment? Aur aapko ye bhi pata hona chahiye ki aapne jo apni personal information nikali hai, aap ise kis tarah se utilize kar sakte hain. Phir ye hamare paas reading ke notes the, listening ke notes hamare paas jo hain, ye hamare paas next topic isi ke andar hai agar humne lena hai, lekin hamare paas jo topic tha wo just note taking ka tha और वो रीडिंग के रिलेटेड था. अगर यही हमें पढ़ना पड़े तो इसका टॉपिक इसके अंदर मौजूद है. ऑलमोस्ट फोर स्किल्स के टॉपिक्स इस स्लाइड्स के अंदर मौजूद हैं, लेकिन रीडिंग स्किल्स से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं.